एम्ब्रोक्सोल, टर्ब्यूटालाइन, ग्वाइफेनेसिन और मेंथॉल एक संयुक्त दवा है जो खांसी और जुकाम के इलाज में उपयोग की जाती है। यह दवा खांसी को कम करने, कफ को पतला करने और श्वसन प्रणाली को साफ करने में मदद करती है। एम्ब्रोक्सोल के कार्य: 1. कफ को पतला करना। एम्ब्रोक्सोल कफ को पतला करने में मदद करता है, जिससे खांसी के दौरान कफ निकलना आसान हो जाता है। 2. श्वसन प्रणाली को साफ करना। यह दवा श्वसन प्रणाली को साफ करने में मदद करती है, जिससे सांस लेना आसान हो जाता है। टर्ब्यूटालाइन के कार्य: 1. ब्रोंकोडायलेशन। टर्ब्यूटालाइन ब्रोंकियल ट्यूबों को फैलाने में मदद करता है, जिससे सांस लेना आसान हो जाता है। 2. खांसी को कम करना। यह दवा खांसी को कम करने में मदद करती है। ग्वाइफेनेसिन के कार्य: 1. कफ को पतला करना। ग्वाइफेनेसिन कफ को पतला करने में मदद करता है, जिससे खांसी के दौरान कफ निकलना आसान हो जाता है। 2. श्वसन प्रणाली को साफ करना। यह दवा श्वसन प्रणाली को साफ करने में मदद करती है, जिससे सांस लेना आसान हो जाता है।